अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? मैं बिल्कुल ठीक ठाक और उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग भी खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे और मज़े में होंगे। अच्छा जी, आज मैं बनाने वाली हूँ बोटी कबाब या पराठा रोल जिसको हम कहते हैं। तो बहुत ही आसान रेसिपी और बहुत सिंपल रेसिपी है। तो चलिए विद स्टार्ट करते हैं फिर। अच्छा, ये मैंने लिया है आधा किलो बोनलेस गोश्त। इसको धोकर छन्नी पे रख दिया है कि जो भी इसका एक्सेस वाटर है ना वो निकल जाए। अब इसको हम मैरिनेट करके छोड़ेंगे, ओवरनाइट भी रख सकते हैं आप लोग, और आप लोग चाहें तो आप इसको मतलब 2 घंटे के लिए भी, लेकिन मिनिमम 2 घंटे के लिए रखना है। अच्छा, रेसिपी क्या है? इसके अंदर 1 चम्मच अदरक का पेस्ट, 1 चम्मच लहसुन का पेस्ट। उसके बाद आप सॉल्ट 1 चम्मच रख लें, अपने हिसाब से ज़्यादा कम कर सकते हैं। फिर हल्दी पाउडर 1/4 है, यानी कि क्वार्टर चम्मच जो है हल्दी पाउडर है, क्वार्टर चम्मच ही गरम मसाला है। फिर आधी चम्मच जो है वो लाल मिर्च है, आधी चम्मच ब्लैक पेपर या काली मिर्च है। फिर आधी ही चम्मच जो है आपके पास कुटी हुई लाल मिर्च है। उसके साथ फिर टिक्का मसाला मैंने आधा चम्मच डाला है। और चाट मसाला जो है वो मैंने सिर्फ ये ऑप्शनल है, आपका दिल चाहे डालें, 1/4 डाला है। इसके साथ फिर ऑलिव का ऑयल है, ये मैंने 2 टीस्पून डाले हैं। और इसी तरह फिर 4 चम्मच, और इसका जो एक्स्ट्रा पानी था वो भी मैंने डाल दिया, 4 चम्मच भर भर के मैंने टीस्पून डाले। अच्छा, ये सारे जो टीस्पून है ये मैंने खाने के चम्मच रखे हैं, जो हम लोग सॉरी चाय का चम्मच जिससे हम चाय चलाते हैं ना, ये वो चम्मच है। सारी जो मैंने आपको बताई है मेजरमेंट, वो सारी चाय के चम्मच से मैंने किए हैं। और फिर इसके अंदर मैंने नींबू का अरक डाला है, रस डाला है, और इसको अच्छे से मैरिनेट करके मैंने 2 घंटे के लिए छोड़ दिया है। आप 2 घंटे से ज़्यादा ओवरनाइट भी रख सकते हैं, लेकिन मैंने 2 घंटे के लिए छोड़ा है। जी, इसको बस अब मैं रख के इसको 2 घंटे के लिए छोड़ दूंगी। चलिए, अब 2 घंटे पूरे हो चुके हैं। तो बस अब मैं पतीली चलाऊंगी और उसमें ज़रा सा तेल डालूंगी कि जैसे ही मैं चिकन डालूँ तो चिकन ज़्यादा वो चपक ना जाए। अच्छा, मैं इसमें पानी ऐड नहीं करूँगी, तो जो मसाला है और दही ही अपना जो पानी है ना वो छोड़ेगी, तो उसी में ये पक जाएगा। पहले मैंने तेज़ आंच पे पकानी है, और जैसे ही इसके अंदर पूरी स्टीम बन जाए उसके बाद मैंने चूल्हे को मीडियम करके और फिर स्लो करके पकाना है। और आप वक्तन फ़क्तन बीच बीच में खोल खोल के देखते चले जाएं, तो बस ये बिल्कुल पक जाएगी। अच्छा, अब जो है ये पूरी तैयार हो चुकी है, तकरीबन ये 20 मिनट तक पकती है। तो ये बिल्कुल धीमी आंच पे आप पकाएं, पहले मैंने जैसे बताया कि तेज़ कर लीजिएगा फिर स्लो कर लीजिएगा। अब ये मेरी बन चुकी है। पराठे मैं पहले बना के रख लिए थे, और ये पराठे नहीं है, ये एक्चुअली रोटी है जिसको मैंने फ्राई कर लिया, जैसे रोटी पूरी बनाई और रोटी बना के ऊपर से घी लगा के इसको तल लिया, बस थोड़ी सी नरम बन जाती है और टेस्ट आता है। और इसको जैसे चाहे आप असेंबल कर सकते हैं। इसके अंदर मैंने सैलड पत्ते लगाए हैं, प्याज लगाई है, चीज़ लगाया है, केचप डाला है, मायोनीज़ डाला है। सबसे जो इसकी जो टेस्ट बढ़ता है ना वो इस ग्रीन चटनी से बढ़ता है। तो ये हरा धनिया पुदीने की ग्रीन चटनी है, ये मैं ज़रूर डालती हूँ, और इससे दुबाला हो जाता है इसका मज़ा। ये जो मैं बना रही हूँ, अच्छा हमारे यहाँ अलग अलग है। मेरा बेटा सैलड पत्ते नहीं खाता, मेरी बेटी सैलड पत्ते नहीं खाती, मेरा बेटा चीज़ खाता है, मेरी बेटी चीज़ नहीं खाती। मैं सबके लिए थोड़ा जो जिस तरह खाता है वैसे वैसे बना रही हूँ। आप देखें और इन्जॉय करें। मुँह में पानी तो आ रहा है कि नहीं आ रहा? अगर आ रहा है तो प्लीज़ मुझे कमेंट्स में बताएं ज़रूर कि मुँह में पानी आ रहा है ना। ये जो इसकी ग्रीन चटनी है ना, मैं आपको सच बता रही हूँ, आप लोग इस तरह से बनाएं, बच्चों को मज़ा आएगा, दे जस्ट इन्जॉय इट, और आपको भी मज़ा आएगा। अच्छा, ये मैं अपनी बेटी का बना रही हूँ, वो हल्के से मायोनीज़ के साथ केचप मिक्स करती हूँ और बोटियाँ रख देती हूँ तो उसको अच्छा लगता है। सैलेड पत्ता वो खाती नहीं है, वो सिर्फ प्याज खाती है। जिस तरह चाहें, जो आपकी प्रेफरेंस है आप वो कर सकते हैं। ये मैं अपने लिए बना रही हूँ, सलाद, पत्ता, प्याज, चीज़, केचप, मायोनीज और ग्रीन चटनी। ये देखिए जी, यहाँ बिल्कुल तैयार हो गया है, फर्स्ट क्लास।
यहाँ पे मेरी वीडियो ख़त्म हो गई है। प्लीज़ अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, इसकी कोई पैसे नहीं है, फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो सब्सक्राइब का बटन ज़रूर दबाइए और लाइक का बटन, जो अंगूठे का बटन है ना, वो प्लीज़ ज़रूर दबा दीजिए। और कमेंट्स में मुझे बताइए यार, मुँह में पानी आया कि नहीं आया। चलें, जब तक के लिए मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए स्टे ट्यून। अल्लाह हाफ़िज़, लव यू ऑल, बाय बाय। और याद रखिएगा मुझे अपनी दुआओं में। अल्लाह हाफ़िज़।